नमस्कार दोस्तों। आज जो कविता आप सुनने जा रहे हैं वो सिर्फ एक बेटी की याद नहीं, हर उस माँ की महक है जो हमारी रग रग में बसी है। क्योंकि माँ सिर्फ ज़ुबान पर नहीं रहती, हर सांस में रहती है। अगर कभी आपकी आंखें भी नम हुई हैं माँ की बातों से, उसकी मुस्कान से, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अगर दिल कहे तो किसी माँ को, किसी बेटी को टैग कर दीजिएगा, या बस माँ को फ़ोन करके कह दीजिएगा, थैंक यू माँ। कविता का शीर्षक है ख्वाहिश। एक बेटी की माँ से छोटी सी ख्वाहिश। जब मैं आई थी माँ तू पहले से जानती थी। जब मैं आई थी माँ तू पहले से जानती थी। तेरे भीतर मेरी धड़कन तेरी सांसों की लय में पहले ही बजने लगी थी। तू तकिए के नीचे मेरी जुराबें रखती थी कि मुझे तेरे सपनों में भी ठंड न लगे। और मैं हमेशा ये सोचती थी, माँ को कैसे पता चल जाता है कि आज मुझे गले लगने का मन है। पहली बार जब काजल लगाया था, तेरे दुपट्टे की कोर से आंखें पोंछ ली थी तूने। ज्यादा बड़ी मत बन अभी, इतना कहकर मुस्कुरा दी थी। जब पहली बार आईना देखा तो अपना ही चेहरा थोड़ा नया लगा। तू मुस्कुराई थी, अब तू बच्ची नहीं रही, सयानी हो रही है। तेरी वो मुस्कान न शर्म थी न हिचक, सिर्फ समझ थी, बिना कहे बिना डांटे। बस आंचल में बांध दी थी मेरी पहचान। कभी कभी तेरी साड़ी की खुशबू अलमारी खोलते ही आ जाती है। कभी कभी तेरी साड़ी की खुशबू अलमारी खोलते ही आ जाती है, जैसे वक्त ने तेरी सांसें कपड़ों में सिल दी हों। अब जब अपनी बेटी की आंखों में काजल लगाती हूं तो तेरा चेहरा सामने आ जाता है। अब जब अपनी बेटी की आंखों में काजल लगाती हूं, तेरा चेहरा सामने आ जाता है। वो दुपट्टा, वो कोर, वो रोक लेने वाली मुस्कान। तू मुझे बुनती रही हर दिन हर मोड़ पर। तू मुझे बुनती रही हर दिन हर मोड़ पर, और मुझे लगता रहा मैं बड़ी हो रही हूं। कभी बालों में तेल लगाते हुए जब मैं नाक भौं सिकोड़ती थी, माँ कौन तेल लगाता है अब, चिपचिपा लगता है। तो तू हंसते हुए कहती, तेल नहीं, धीरज है ये बेटा, औरत के हिस्से का। चमक बाद में दिखती है, पहले सहना पड़ता है। तू हंस के कहती थी, तेल नहीं, धीरज है ये बेटा, औरत के हिस्से का। चमक बाद में दिखती है, पहले सहना पड़ता है। मैं अनमनी सी बैठी रहती, तेरी उंगलियां मेरे बालों में चलती रहती, जैसे कोई पुरानी दुआ हर ग्रह सुलझाती हुई। माँ, जब मैं खुद माँ बनी तब जाना तेरी नींद की कीमत क्या थी। जब मैं खुद माँ बनी तब जाना तेरी नींद की कीमत क्या थी। उस गीले बिछौने पर मेरे जरा कुनमुनाने पर, उस गीले बिछौने पर मेरे जरा कुनमुनाने पर तेरा पूरी रात जागना अब समझ आता है। तेरा सुकून भी मेरी सांसों से बंधा था। और वो तेरा हर रोज कहना, खा लिया बेटा, जब असल में तू मेरी थाली में मेरी पसंद की चीज रखते हुए अपने हिस्से को ही खाली छोड़ देती थी। अब समझ आता है, तू भूखी कहाँ थी माँ, तेरा पेट तो मेरी मुस्कान से भर जाता था। हाँ, अब समझ आता है, तू भूखी कहाँ थी माँ, तेरा पेट तो मेरी मुस्कान से भर जाता था। अब मैं वही कर रही हूं जो तू करती थी। अब मैं वही कर रही हूं जो तू करती थी। मैं भी जरूरत के आगे मुस्कुराना सीख गई हूं। अब समझ आया माँ, माँ होना रोज थोड़ा कम सोना होता है, और हर दिन थोड़ा और देना होता है। पर एक बात अब भी नहीं बदली माँ, पर एक बात अब भी नहीं बदली। जब बहुत थक जाती हूं ना माँ, तो तेरा आंचल याद आता है।
अब भी मन करता है तेरी गोद में सर रख दूं और कहूं थोड़ा सुला लेना माँ, बस 5 मिनट। तेरी छाँव में उगी थी मैं, तेरी छाँव में उगी थी मैं, अब खुद पेड़ बन गई हूँ। तेरी छाँव में उगी थी मैं, अब खुद पेड़ बन गई हूँ, पर जड़ें अब भी वही हैं माँ तेरे आंचल में। पर जब जीवन की धूप तेज हो जाती है तो मेरी साखें कांप जाती हैं माँ। पर जब जीवन की धूप तेज हो जाती है तो मेरी साखें कांप जाती हैं माँ, और तब मैं याद करती हूँ तेरी वो गोद, वो तेरी थपकियाँ। माँ, अब मैं भी माँ हूँ। माँ, अब मैं भी माँ हूँ, पर तेरी बेटी ही बनी रहना चाहती हूँ। और जब थक जाऊँ तो तेरी गोद में बिना कुछ कहे बस बच्ची बन जाना चाहती हूँ। माँ, अब मैं भी माँ हूँ, पर तेरी बेटी ही बनी रहना चाहती हूँ। और जब थक जाऊँ तो तेरी गोद में बिना कुछ कहे बस बच्ची बन जाना चाहती हूँ। दोस्तों, अगर आपकी माँ अब भी आपके साथ हैं तो आज उन्हें बस गले लगा लीजिए, बिना कुछ कहे बस एक थैंक यू कह दीजिए। और अगर वो अब सिर्फ यादों में हैं तो आज उन यादों को दिल से जी लीजिए। और कमेंट में मुझे बताइए आपकी माँ की वो कौन सी बात है जो आज भी आपको माँ बना रही है। और इस कविता को उन सभी बेटियों और माँओं तक पहुँचाइए जिनके दिल में आज भी माँ की गोद बाकी है। नमस्कार।